साउंड्स ऑफ एनिमल्स। तो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे साउंड्स ऑफ एनिमल्स के बारे में। मतलब जिस प्रकार के साउंड्स एक एनिमल प्रोड्यूस करता है और उस साउंड से उस एनिमल की पहचान होती है। जैसे कि हम लोग कहते हैं कि कोयल है, वो किस तरह बोलती है, कू कू ऐसे बोलती है। एक कौवा है, उसकी पहचान उसकी आवाज़ से होती है, जैसे कि काव काव। इस तरह से अलग अलग एनिमल्स अलग अलग आवाज़ को प्रोड्यूस करते हैं। तो आज हम लोग पढ़ेंगे अलग अलग एनिमल्स की साउंड्स के बारे में। तो जल्दी से हम लोग अपना लेसन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे कुछ एनिमल्स की पिक्चर्स दी हुई हैं। उन एनिमल्स की पिक्चर्स को हमें यहाँ पे ब्लैंक्स दिए हुए हैं और साथ में एनिमल्स की आवाज़ दी हुई है। एनिमल्स की आवाज़ को पहचानते हुए हमें एनिमल का नाम को आइडेंटिफाई करना है कि कौन से एनिमल की ये आवाज़ है। ठीक है बच्चों, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली साउंड जो है वो है एन डैश ट्रम्पेट्स। ट्रम्पेट्स कौन सा एनिमल है जो ट्रम्पेट्स करके बोलता है, जिसकी आवाज़ को हम ट्रम्पेट्स कहते हैं? वो है एलिफेंट। तो सबसे पहले जो साउंड है वो आएगी यहाँ पे एलिफेंट। तो यहाँ पे हम फिल कर देंगे एलिफेंट, ELEPHANT, एन एलिफेंट ट्रम्पेट्स। ठीक है, एलिफेंट जो होता है वो ट्रम्पेट्स करता है। नेक्स्ट सेकंड है अ डैश म्यूज। म्यू म्यू कौन करता है बताइए? बहुत बढ़िया, आप लोग पहचान गए हैं। CAT कैट, कैट माने बिल्ली, बिल्ली म्यू म्यू करती है। अ डैश मूज। मूज कौन करता है? मू। काऊ, COW काऊ। काऊ जो है वो मुंह करके बोलती है। कैसे बोलती है काऊ? काऊ जो है वो मुंह बोलती है, COW काऊ। अ डैश ब्लीड्स। ब्लीड्स कौन करता है? शीप, SHEEP शीप। शीप मतलब होता है भेड़। शीप मतलब होता है भेड़। भेड़ जो होती है वो ब्लीड्स करती है। नेक्स्ट है अ डैश बार्क्स। बार्क मतलब भौंकता कौन है? कौन भौंकता है? डॉग, अ डॉग बार्क्स। नेक्स्ट है अ डैश नीज। हिनहिनाता कौन है? हॉर्स, HORSE हॉर्स। हॉर्स नीज करता है। अ डैश क्रॉक्स। क्रॉक क्रॉक कौन करता है? फ्रॉग, FROG फ्रॉग। फ्रॉग जो होता है वो क्रॉक्स करता है। नेक्स्ट अ डैश रोर्स। रोर्स, रोर्स मतलब होता है गुर्राना। गुर्राने की आवाज़ कौन प्रोड्यूस करता है? बहुत अच्छे, गुर्राने की आवाज़ रोरिंग करता है लॉयन, LION लॉयन। अ डैश ग्रंट्स। ग्रंट्स, ग्र ग्र की आवाज़ कौन निकालता है? ग्रंट्स ये होता है पिग, PIG पिग। पिग मतलब सुअर। पिग जो होता है वो ग्रंट करने की आवाज़ निकालता है। और लास्ट है हमारा अ डैश ब्रेज। ब्रेज मतलब होता है ढेंचू ढेंचू करना। तो ब्रेज, ब्रेज कौन करता है? डंकी, अ डंकी, DONKEY डंकी। तो डंकी जो होता है वो ब्रेज करता है, ढेंचू ढेंचू की आवाज़ निकालता है। तो आज हम लोगों ने पढ़ा डिफरेंट एनिमल्स को और हम उन एनिमल्स की साउंड्स के साथ हमने उनको मैच किया। नेक्स्ट एक्सरसाइज नेक्स्ट हम कवर करेंगे वो होगा हमारा नाउन्स। टिल देन ओके, बाय बाय बच्चों।